हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। हमने सुबह में एलोवेरा जेल लिया, बाद में थोड़ा नाश्ता किया। ठीक है, अभी टाइम हो गया है। हम ये एलोवेरा का नया प्रोडक्ट आया है जो बहुत ही मार्केट में फेमस हो चुका है। अभी एक्चुअली आउट ऑफ स्टॉक है। एक्चुअली मतलब बाय लक मुझे मिल गया है। सो हम अभी कंज्यूम करेंगे फॉरएवर का एलोवेरा टर्म। ठीक है, सो ये बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट्स है। इसमें टर्मरिक मतलब करक्यूमिन और एलो दोनों अवेलेबल है और दोनों के फ़ायदे आपको मिल सकते हैं। सो अभी हम इसको स्ट्रिप में से निकालेंगे और इसको कंज्यूम करेंगे। ये एक टैबलेट के फॉर्म में है। तो एक्चुअली इसको निगलना नहीं है, मतलब पानी के साथ या किसी के साथ आपको पी नहीं जाना है। इसको आपकी टंग के नीचे, जीभ के नीचे रखना है। आपने सुना होगा कोई हार्ट पेशेंट है, अगर ब्लड प्रेशर या हार्ट की कोई इमरजेंसी प्रॉब्लम आती है तो डॉक्टर उसको एस्पिरिन की टैबलेट देते हैं और वो यहाँ पे नीचे मतलब जीभ के नीचे रखने को बोलते हैं, क्योंकि वहीं जहाँ पे पॉइंट है जहाँ से मतलब वो तुरंत हमारी बॉडी में एब्जॉर्ब्स हो जाता है। उसी तरह हमें इसको भी इसमें से निकाल के जीभ के नीचे उसको रखना है और उसमें ही वो अपने आप पिघल जाएगा, उसको निकलना नहीं है। ठीक है, सो उससे बहुत फ़ायदे और डायरेक्टली बॉडी में एब्जॉर्ब्स हो जाएगा। ठीक है, सो लेट्स ट्राई दिस। तो ऐसे निकालेंगे। ये ऐसे फॉर्म में है, इसको जीभ के नीचे रख लीजिए, बस ऐसे ही रहने दीजिए। थैंक यू।